રાજકોટમાં રામેશ્વર શરાફી મંડળીના મામલે ઝડપાયેલા આરોપીના દસ દિવસના રિમાન્ડ કોર્ટે મંજૂર કર્યા છે શહેર પોલીસે આરોપીઓને ઝડપી લીધા બાદ તપાસના અર્થે વધુ પૂછપરછ માટે અને અન્ય લોકોની સંડોવાયેલી મામલે પોલીસ દ્વારા રિમાન્ડ માંગવામાં આવ્યા હતા संजय डांगरिया के विरुद्ध भी वो कार्रवाई की डिमांड कर रहे हैं क्योंकि एंड में जो छिल्ला बे महीना थी ऑफिस में संजय डांगरिया बैसे बैसे लता ने आ, आ जो डिपॉजिटर्स थे एना थी एक प्रॉमिस करेला आता कि जो जोपन इन्वेस्टमेंट है इन पर जोपन रिटर्न थे हूँ आपी दईश ए रीतने तो जो संजय संजय डांगरिया है जो चेयरमैन है संजय उसका साला है संजय डांगरिया और उसने उसके बिहाफ पे क्योंकि उसने इन्वेस्टर्स को बोल दिया कि मुझे कोविड है चेयरमैन ने बोला कि मुझे कोविड है तो वो उसके बिया पे ऑफिस देख रहा था ऑफिस संभाल रहा था और इन्वेस्टर्स को आ, सांत्वना दे रहा था तो इस दौरान जो रजुआत करने एप्लीकेंट सुंदर ने बोला है कि सर उसने हम हमसे वादा किया था ये किया था और एफिडेविट भी किया है तो ये सब कागज अभी तक हमारे सामने आए नहीं है हम देखते हैं अगर इसमें कुछ सच्चाई निकलती है और उसमें संजय का भी कोई हाथ होगा तो उसके खिलाफ भी कार्रवाई होगी अदरवाइज जो मेन आरोपी हैं जिसने एक्चुअली में इन्वेस्टमेंट किया है ये तो ये तो 2009 से चल रही है मंडली ये तो दो महीने पहले आया है संजय डांगरिया तो दो महीने में इसका कितना रोल था क्या रोल था ये नक्की करना पड़ेगा उसके बेसिस पर कार्रवाई होगी